हेलो माय डियर स्टूडेंट, वेलकम बैक टू क्लासेस। हेलो क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कॉमर्स एंड मैनेजमेंट का पहला चैप्टर, प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट। आइए देखते हैं प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है। प्रिंसिपल मीन्स उसूल, रूल्स, गाइडलाइंस जिसके जरिए हमें एक ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज करना है, चलाना है, तो उसे हम कहते हैं प्रिंसिपल्स। Without principles of management, you are not able to run organizations. That's why every organization follow principles of management. Without principle of management, organizations cannot achieve their goals and target. बगैर इसके ऑर्गेनाइजेशन अपने एम, पर्पस, टारगेट, मकसद को हासिल नहीं कर सकती। इसीलिए हर ऑर्गेनाइजेशन को प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट को अप्लाई करना पड़ता है, अपने ऑर्गेनाइजेशन में इसे इस्तेमाल करना पड़ता है, यूज करना पड़ता है। आइए हम देखते हैं व्हाट इज प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट। इन सिंपल वर्ड, प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट मीन्स system, technique which give one directional result। यानी इससे हमें एक सिस्टम पता चलता है और ये एक टेक्निक है जिसको इस्तेमाल करके हम लोग एक डायरेक्शन में चलते हैं और अपने गोल्स और टारगेट को अचीव करते हैं। इसे कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट। These principles are universal in nature. It's applicable everywhere, not only in India, but also all over the world where there is existence of organization and business। यानी प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट जो होता है उसे हर जगह इस्तेमाल किया जाता है। इट इज यूनिवर्सल इन नेचर, सो वी से प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट is universal in nature. It is applicable everywhere. Okay, मेरे स्टूडेंट्स, आइए हम लोग क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। What is principle of management? What are its nature? आइए हम देखते हैं इसका नेचर क्या है, फीचर क्या है प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट का। तो सबसे पहले इसका जो फीचर है मेरे स्टूडेंट, यूनिवर्सल एप्लीकेशन। सेकेंड फीचर है माय डियर स्टूडेंट, जनरल गाइडलाइंस। Third feature, my dear student, principles are formed by practice and experiment. Fourth point is flexibility. Fifth point is behavioral in nature. And sixth point is cause and relations. Cause and effect relations। आइए हम देखते हैं फर्स्ट पॉइंट का एक्सप्लेनेशन, यूनिवर्सल एप्लीकेशन। इट मीन्स organizations follow principle of management which are universal in nature. It has universally applicability. It's applicable everywhere because it's not only used in a particular organization, but it is useful in all types of organization. So we say principle of management is universal applicable. It apply everywhere, every organization it apply. Without application of principle of management, organization cannot achieve their goals and targets। Let's come to the second point, general guideline। It provides general guidelines, way or path to the organization on which
or by using that general guidelines, organization achieve their targets and goal. Thus, we see principle of management provide general guidelines for the accomplishment of organizational goals and objectives. With the help of general guidelines, organizations solve their problems and achieve their targets. आइए हमारे स्टूडेंट थर्ड पॉइंट पे हम लोग जाते हैं. प्रिंसिपल्स आर फॉर्म्ड बाय प्रैक्टिस एंड एक्सपेरिमेंट. जो भी प्रिंसिपल बनाए जाते हैं ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज करने के लिए, वो ऐसा ही नहीं है कि हम लोग ने डायरेक्टली ले लिया और उसको प्रिंसिपल मान लिया और उसको हम लोग ऑर्गेनाइजेशन में अप्लाई कर रहे हैं. ऐसा नहीं है. हम केस स्टडी करते हैं बड़ी बड़ी कंपनियों के, सच एज टाटा, रिलायंस और इंटरनेशनल लेवल पे जो कंपनी रन्स कर रही है, तो उसकी केस स्टडी की जाती है कि भाई कैसा क्या है, कैसे रूल्स, कैसे प्रिंसिपल यूज किए जाते हैं. फिर उसके बेस पे प्रिंसिपल्स को रेडी किया जाता है, तैयार किया जाता है. फिर वो सक्सेसफुल होता है, फिर उसको प्रिंसिपल में ऐड किया जाता है कि भाई ये भी एक प्रिंसिपल है जिसके जरिए हम लोग ऑर्गेनाइजेशन को रन कर सकते हैं. तो दैट्स व्हाई वी से प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट इज फॉर्म्ड बाय प्रैक्टिस एंड एक्सपेरिमेंट. ये फॉर्म होता है, ये बनता है प्रैक्टिस एंड एक्सपेरिमेंट के जरिए. द मैनेजमेंट प्रिंसिपल आर डेवलप्ड ग्रेजुअली विद थ्रू रिसर्च वर्क. इट नॉट ऑटोमेटिकली कम्स and used in the organization, but it is gradually आहिस्ता आहिस्ता डेवलप होता है. ऐसे हम लोग पढ़ते हैं फ्लेक्सिबिलिटी. फोर्थ पॉइंट की तरफ आपको ले जा रहा हूं. फ्लेक्सिबिलिटी. द प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट इज फ्लेक्सिबल इन नेचर. इट इज नॉट रिजिड और फिक्स कि ये प्रिंसिपल है तो आपको बिल्कुल ऐसे ही यूज करना है, जिसे कहते हैं एकदम फिक्स है. ऐसा नहीं है. इट इज फ्लेक्सिबल इन नेचर. अकॉर्डिंग टू द सिचुएशंस, कंडीशन, you have to use principle of management. It means they can be changed, modified according to the situations. जैसा मार्केट होगा, जैसी कंडीशन होगी, जैसे एनवायरमेंट ऑफ बिजनेस होगा, हम इसे चेंज कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं. Expansion and contractions in the principle is possible. That's why we say management principle is flexible in nature. It is not rigid. आइए अब लोग देखते हैं फिफ्थ पॉइंट की तरफ माय डियर स्टूडेंट. दैट पॉइंट इज behavioral in nature. Behavioral in nature means it is group activity. It depends on the behavior of all the people who are directly or indirectly related to the organization. ये एक आदमी का काम नहीं है और इट्स नॉट डिपेंड ऑन वन पर्सन. सच इज अगर मैं कोई इंस्टीट्यूट चला रहा हूँ, कोई एकेडमी चला रहा हूँ, कोई कॉलेज चला रहा हूँ, कोई स्कूल चला रहा हूँ माय डियर स्टूडेंट, कोई कंपनी चला रहा हूँ, तो मुझे स्टाफ चाहिए, लोग चाहिए, कैपेबल पर्सन चाहिए, टैलेंटेड लोग चाहिए, जिसके बेस पे मैं उस ऑर्गेनाइजेशन को, उस इंस्टीट्यूट को, उस कॉलेज को, जो भी है एक्सेट्रा मैं चला सकता हूँ. विदाउट दैट ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्ट्स एंड गोल्स कैन नॉट बी अचीव्ड. दैट्स व्हाई वी सी प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट इज बिहेवियर इन नेचर. It is a group activity, not depend on an individual behavior. Management aims at achieving certain goals through a group of human beings or organizations cannot achieve their targets or goals depending on a one person. That's why we say organizational is a behavior activity. It depends on group activities. It is not a work of an individual. ये एक का काम नहीं है.
but it required lots and group of people to achieve or accomplish organizational goals. Let's come to the point, my dear student. Last point है जिसमें cause and effect relationship. ये हमें बताता है cause and effect, वजह और इफेक्ट बताता है. फॉर एग्जाम्पल आपको मैं देना चाहता हूं, जैसा मैंने इकोनॉमिक्स में आपको पढ़ाया था, उसके ही जरिए आप सोचिए, अगर मैं कोई चीज का प्राइस बढ़ाऊंगा, डेफिनेटली उसका डिमांड कम होगा. तो इसे कहते हैं कॉज, वजह. मैंने प्राइस बढ़ाया, मेरे स्टाफ और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मुझे ज्यादा लग रहा था, तो मैंने उसकी प्राइस बढ़ाया. आई एम द ओनर, मैंने प्राइस बढ़ाया. But what the effect in the market of that product? Demand decline. Demand कम हो जाता है. So that is called cause and effect relation. Management principles helps in understanding cause and effect relationship. Principles of management are the base of taking decision. Principle of management हमें बताता है कि डिसीजन कैसा लेना चाहिए, कब लेना चाहिए, उससे क्या इफेक्ट पड़ेगा. तो प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट टेल्स अस हाउ टू टेक द राइट डिसीजन एट राइट टाइम. हमें डिसीजन सही लेना है, सही वक्त पे लेना है. अगर हम सही नए वक्त पे नहीं लेंगे तो उसका इफेक्ट बहुत बुरा होगा, है कि नहीं माय डियर स्टूडेंट्स. तो इसलिए ये बहुत जरूरी है कि आप जो भी डिसीजन लो, प्रॉपर टाइम पे लो और उसके इफेक्ट्स को देखते हुए लो. अगर वो डिसीजन नहीं लोगे आप, जैसा अभी मैं चल रहा हूं बाजार में और अचानक बारिश आ जाती है, बारिश, और मैं तब जाऊंगा दुकान में लेने के लिए अम्ब्रेला, तो मुझे दुकानदार सस्ते में थोड़ी देगा, मुझे तो जो रेट है ज्यादा रेट पे ही देगा, क्योंकि मैंने एडवांस में उसको डिसीजन नहीं लिया. आई वॉज नॉट प्रिपेयर्ड फॉर दैट, मैं उसके लिए तैयार नहीं था. तो दैट्स व्हाई whenever you are running organizations, you have to take decisions as early as possible and before going to think happen. चीज होने से पहले आपको डिसीजन लेना है. So that's why we know cause and effect relationship with the help of principle of management. सच है, अगर मैं अपने वर्कर को अच्छा इंसेंटिव एंड वेजेस देता हूँ, बोनस देता हूँ, साल के एंड में उसे बोनस देता हूँ, दिवाली बोनस, ईद का बोनस, उसको खुश और प्रभावित करने के लिए, तो वो काम अच्छा करेगा. तो देखो कैसा हुआ, मैंने उसको वेज अच्छा दिया, बोनस अच्छा दिया, तो उसका इफेक्ट प्रोडक्टिविटी पे पड़ा. प्रोडक्टिविटी इंक्रीजेस, प्रोडक्टिविटी बढ़ गई, and he works very interestingly and dedications are showing in the work. और वो एकदम दिल से काम कर रहा है. क्यों कर रहा है माय डियर स्टूडेंट? क्योंकि मैंने उसको इंसेंटिव दिया, बोनस दिया एंड गुड वेजेस दिया माय डियर स्टूडेंट्स. so that's why he is working full of dedications. इसे कहते हैं cause and effect relations. तो मुझे उम्मीद है कि लेक्चर आपको समझ में आ गया होगा, और this is the first lectures on organization of commerce and management, my dear student. But very important, you can apply it in all chapters of management. तो इसीलिए इसको अच्छे से समझ लेना हमारे स्टूडेंट, और अब हम कंटिन्यू रहेंगे और इसे देखते रहिए. भूलिएगा मत, चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए. ओके.